दोस्तों देखिए सारे बच्चे दूध पी रहे हैं। देखिए दोस्तों मियाँ कैसे सोई हुई है और सारे बच्चे दूध पी रहे हैं। कालू दूध पी लिया? ए कालू, देखिए दोस्तों कालू दूध पी लिया, अब मेरे गोदी में आ रहा है। देखिए सब दूध पी के देखिए सब कहाँ कहाँ जा रहे हैं। देखिए बालू भी आ गया मेरे गोदी में। देखिए दूध पी के सबका एनर्जी बढ़ गया है। अब देखिए ये लोग क्या कर रहे हैं सोफे के साथ में। देखिए क्या कर रहे बालू। देखिए कि यहाँ पे बैठा हुआ है, एक देख लीजिए टेबल पे कुदक रहा है। मियाँ को देख लीजिए। देखिए कालू वहाँ पर है। कालू आ जा, आ कालू। कालू आ जा।